भाइयों और बहनों नमस्कार। मैं आपका मित्र चौधरी रामानंद आज फिर हाजिर हूँ खांसी और गैस की होम रेमेडी लेकर। 10 काली मिर्च लेकर अच्छी तरह से पीस लें। 1 गिलास पानी में उबालकर जब पीने लायक हो जाए तो पी लें। इस तरह कुछ दिन पीने से खांसी और गैस में आराम आ जाएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब और शेयर करें जिससे दूसरों पर भी पहुंच सके और आप पर हमारी आने वाली वीडियो आती रहें। धन्यवाद।